अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आज हम लोग आए हुए हैं पार्क और मूसो शहवेज गुम हो गए हैं। इधर दिखाओ, यहीं वहीं फिर रहे थे, अभी देखते हैं कहाँ पे हैं। ये बैठे हैं, ये बैठे हैं। यहाँ क्या कर रहे हो तुम लोग हैं? हम भी तो कर रहे हैं। आओ उधर जाए झूलों पे, जंपिंग वाले अजलान नहीं है भाई, जंपिंग वाले झूले पे जाएं। बिल्कुल ऐसा लगे हुए। हाँ से कोट और मूसा।
मुझे पहले उसको भी दिखा, पहले मैं बनाता था। ये हमारे ब्राइट स्कॉलर का दोस्त। ये तुम व्लॉग में आ गए, याद रखना महद मूसा व्लॉग देख लेना, ठीक है तुम भी। ये है क्या? ये व्लॉग है, इधर देखना, मैं भी बनाऊं। अपनी मम्मा को कह के लिख लेना भैया महद मूसा व्लॉग लिख के देना मोबाइल पे, यूट्यूब पे। तुम भी आओ व्लॉग में, दिखाओ जी गाइस। मामा को बता दो तो उससे जा मुझसे तुम बता दो। ये देखिए हेलो हेलो गाइस, कैसे आप सब? आज को व्लॉग करते हैं यहीं से स्टार्ट। ये देखिए ये लोग साइड पे खड़े हुए हैं, इसको बिठा रहे हैं ऊपर। आज हमारे पार्क ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं आप। हम पार्क आए हुए हैं, थंबनेल वगैरह सबको पता चल कि अभी हम पार्क आए हुए हैं अपने कजन्स के साथ। चलते हैं, ये दिखाते हैं। ये देखो नहीं, बहुत मज़ा आया है। अभी आपको मैं दिखाता हूँ। नहीं, माँ ने कैमरा पकड़ा ही नहीं है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज हम लोग अभी जा रहे हैं मौजियों वाली गली में। अभी हम आए हुए थे पार्क, जैसे हमने देखा होगा फ़ोटोज़ मेरी जो मैंने बनाई थी, और मैं इसकी शॉर्ट भी चला दूँगा फ़ोटोज़ की। और अभी हमने ले लिया है थंबनेल आप देख के पता लग जाएगा। और ये हेलो गाइस, मैं इनका कज़न। ओ पीछे से गाड़ी आ रही है। किधर जा रहे हैं इधर बताओ गाइस? अभी हम जा रहे हैं कुछ खाने पीने की चीज़ खाने, उसके बाद हम जाएंगे परिंदों वाली शॉप पे। दिखाओ, परिंदों वाली शॉप पे जाएंगे मौजूद गली में। हम तो दरवाजा खुद जा रहे हैं, हवा नहीं लग रही है उसको। आ जाओ। गली में चलते हैं। जी नहीं, ये कितने की हैं? 500 में जोड़ी। 500 रुपये की जोड़ी। और ये और ये अकेले 7,000। 7,000।
ये बोलते हैं टू मिठू मिठू मोटू। आपके पास कैसे है जो घंटे है वो? ये छोड़ो बाहर निकल। मिठू मिठू अल्लाह ये मिठू ऊपर वाले 500 की जोड़ी है। आगे चलते हैं। अभी आगे जाएं। इधर काम चल रहा है जी। और ये कॉकटेल कितने के हैं? ये 2200 का पेयर है। ये कबूतर बहुत प्यारी है। ये इसकी जोड़ी कितने की है? ये वाली जोड़ी इसकी 400-500। और ये कॉकटेल की गजन है। और ये वो लड़के हैं, वो लड़के हैं। ये फिंच पड़ी है। जिसके बाल बड़ी है वो लड़के हैं। नहीं वो एक ये फिंच पड़ी है यहाँ पे। ये कितने की है? ये एक फिंच है। नहीं ये अंकल ये बच्चे अभी 150 की है अंकल। ये भी बच्चे ये कितने के? ये कितने के? नहीं कह नहीं मोटी चोंच वाली है फिंच। अच्छा फिंच जैसी है वो। तोते कितने के हैं? तोते इतने बड़े। कॉकटेल बहुत प्यारे थे। अब मैं अच्छा से पिंजरे लेके कॉकटेल लूँगा, फिर आपको भी दिखाऊंगा कैसा लिया मैंने कॉकटेल। तो चलो भाई हम अभी चाट लेने आए थे और अभी हम लोग चाट ले ली है। ये छोटा सा सेटअप है भाई, VIP सेटअप है। चलो भाई ये पर्दा लगा हुआ है। चलो भाई जाएं। आ तको जी, आ देखो जी, आ तको जी। चलो जाएं, चलो चलो जाएं, चलो लॉक। अभी हम लोग घर आ गए हैं, है ना जी। तो क्या करें? चलें अभी फिलहाल पार्टी करते हैं, आप लोगों के साथ में एंजॉय कराते हैं। ओके चलें। चलो भाई चलो ये देख, ये मेरी चीज और ये मेरी, ये माद की चीज, चीज फ्लेवर की चीज आई है। चीज फ्लेवर चीज। चलो भाई चलो जी चीज एंजॉय करते हैं। इसको कैमरे को सेट करते हैं और चलो अभी फिलहाल चीज एंजॉय करते हैं, फिर आप देखते रहिए। तो चलो भाई अभी हम लोग खाने वाले चीज हमारे पास है। एक ये और एक ये। तो अभी हम आपको खाएंगे चीज खाओगे। छोड़ो ख्याल है, देखते रहे, पता तो लगे ना भाई। छोटी एंजॉय तो एंजॉय तो करें। ऐसे एक बाबा मेरा न्यूड है लेकिन इसकी हालत मैंने यहाँ से गानी। ये बिल्कुल ब्रांड न्यू। तो अभी ये खेल है और ये आ गई फेवरेट, सबकी फेवरेट सुपरा के बाद ये गाड़ी का नाम नहीं पता हमें सही से। हाँ। AB032 आगे तो ये आ गई हमारी इलेक्ट्रिक कार, इलेक्ट्रिक प्राडो है। आज खरीद रही है ये इन्होंने अभी लिया आज और ये बहुत महंगी है। ये ट्रॉन जीटी ऑडी GT डकी भाई वाली, जो डकी भाई ने अभी 5 करोड़ की ली है। डकी भा लिखा हुआ तुमने, वो आगे आई लिखा था लेकिन आई नहीं लिखता, वो मुश्किल होता है। वो यहाँ इमाज अहमद अली लिखा हुआ था। इमाज अली। वो थोड़ी सी स्पेस थोड़ी हटा देता तो फिर। और ओ भाई साहब ये तो बहुत महंगा है। ये मैंने भी लिया था लेकिन मैंने वो गेम डिलीट कर दी थी। और ये 3 लाख की डुडू को आ रहा है, इतनी तेज भागती है कसम से भाई, मुंह तोड़ देती है। मैनुअल, ये मैनुअल गाड़ी, ओए बड़ी प्यारी। क्या हुआ? जाए बुम बुम पे जाए। नो ऐसे कमा दो। नो, मैं रिस्क नहीं करूंगा।